बहुत मेन चीज बता दें। अब ये हो गया पहले बात, पित्त और कफ। बात, पित्त और कफ। अगर पहली उंगली के सामने अगर नब्ज चलती है और तेज चलती है तो क्या होगा? बात मतलब शरीर में दर्द। ठीक, बहुत तेज शरीर में हड्डियों में दर्द हो रहा है और जकड़न है। अगर दूसरे नंबर के सामने पित्त का मतलब बुखार। पित्त देखा ना, कभी कभी ज्यादा बुखार आता है, पीला पीला पित्त निकलता है, पलटी करते हैं। वो दूसरे के आगे अगर नब्ज चलती है तो क्या हो गया? बुखार। और ये तीसरी उंगली है, इसके आगे अगर नब्ज चलेगी और तेज चलेगी या धीमी तो क्या हो गया? खांसी, जुखाम। बस पूरा सार यही हो गया। जो डॉक्टर देखते हैं, ये हमने नवल देखी और कितना रुपया भैया? 500 रुपया चाहिए। बाकी अनुभव हो जाता है। घर बैठ के देखिए, ये चीज बढ़ाती है। 6 महीने डॉक्टर के यहाँ सीखोगे तब भी नहीं बताएंगे इंजेक्शन कैसे लगाया जाता है। पहले यहाँ पे फिर सफाई करो, उसके बाद में दवा जो बताई जाए वो दवा लेके आओ, चलते रहो तो 6 महीने बाद तब बताया जाता है कि इंजेक्शन कैसे लगाया जाता है। ये हमने ये बता दिया। नब्ज अपने देख सकते हैं हम कैसे, कि 3 ऐसे रखा हमने और 3 से हमें पता लग गया इनको बुखार है, इनको खांसी है, इनके शरीर में दर्द है। आ गया समझ में? किसी जैसे अभी हमें बुखार है तो हमने ऐसे रखा तो हमारी बीच वाली उंगली पे बहुत तेज चल रही है। और कॉमन जब सही होता है ना, 72 1 मिनट में 72 बार चक्कर लगाता है रुद्र, और टेम्परेचर 98.4 होता है, तो फिर नब्ज सही कॉमन चलती है। बहुत तेज बुखार होगा, बुखार में क्या होगा? तेज। ठीक, ये नब्ज क्या हो जाती है? तेज। क्यों? ब्लड सर्कुलेशन बहुत तेज हो जाता है, ऑक्सीजन भी ज्यादा चाहिए। ये तेज क्यों हो जाती है? जैसे पूरे हम बहुत ज्यादा गर्मी है ना पूरे शरीर में, तो नब्ज तेज हो जाती है। ये है नब्ज देखने का। समझ लेंगे अब तो नहीं, अपने अपने हाथ में रख के देखो कहाँ पे चल रही है। तो नहीं शरीर में दर्द है, अभी रखो, ऐसे रखो अपने अपने हाथ में। क्या ऐसे ऐसे देखो ना, बीच में अगर बीच में चल रही है तो हल्का बुखार होगा, हल्का सा टेम्परेचर थोड़ा सा, और तेज नहीं होनी चाहिए। अगर ये दोनों में है, ये भी तो हो गया, बहुत लंबी लंबी नब्ज चले, दोनों में है तो इसका मतलब शरीर में दर्द भी है और हल्का बुखार भी है। और बहुत लंबी लंबी नब्ज चले तीनों में तो खांसी जुकाम है, बुखार है, शरीर में दर्द है, तीनों चीजें। ठीक है।